वाली औरत जो विधवा थी, वह उसकी ड्यूटी मेले में लगी होती है, लेकिन अचानक से एक साधु से उसकी मुलाकात हो जाती है, जिसका नाम नागा साधु बताया जाता है। वह उसे देखकर इतना उसका मन मचलने लगता है कि वह अपने आप को बर्दाश्त नहीं कर पाती है। वह अपने घर उसको बुलाती है। घर बुलाने के बाद एक कमरे में बंद कर लेती है। बंद करने के बाद उसकी चीखें ऐसी दर्द भरी निकलती है जिससे आप सोच भी नहीं सकते हैं कि उसने साधु नागा बाबा के साथ किया क्या। जी हाँ, पूरी कहानी सुनने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करना है और एक प्यारा सा लाइक कमेंट करना है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो शेयर भी कर दीजिएगा। यह एक उत्तराखंड की सच्ची कहानी है जिसका नाम उर्मिला बताया जाता है, जिसकी शादी एक पुलिसकर्मी लड़के से होती है। वह शादी से बहुत ही खुश थी क्योंकि उस शादी जो होती है उर्मिला की, वह अकेले, उसके पास इतने धन दौलत रुपया पैसा थे कि कुछ पूछो ना। उसका पति इतना खूबसूरत था कि कुछ पूछो ही। और उर्मिला की बात करूं तो वो उसकी उम्र की लगभग 22-23 साल की थी और उसकी चढ़ती जवानी थी, जिसकी वजह से वह एक लव मैरिज शादी करती है पुलिसकर्मी से। लेकिन अचानक जब वो शादी करने के बाद अपने ससुराल जाती है, 1 महीने बाद उसकी पति की अचानक मौत हो जाती है। वह एक कार एक्सीडेंट में मर जाता है। वो उर्मिला जो होती है विधवा हो जाती है, लेकिन जो उसकी पति की नौकरी थी उर्मिला को दे दी जाती है क्योंकि उर्मिला का कोई बच्चा नहीं था और हस्बैंड की मौत की वजह से उर्मिला को नौकरी मिल जाती है। वह उर्मिला नौकरी करने लगती है, लेकिन अचानक एक दिन वह उसकी ड्यूटी एक मेले में लगती है जहाँ बहुत बड़ा मेला लगा रहता है, जिसको बोलते हैं प्रयागराज कुंभ मेला। 2025 में लगा था। वो वहीं जाती है तो देखती है बहुत ही साधु संत आए हुए थे, बहुत ही नागा बाबा आए हुए थे, क्योंकि वो अपनी लाइफ में पहली बार देख रही थी। जब वह देखती है कहती है छी छी, इन लोगों को शर्म भी नहीं आती, अपने बदन से सारे कपड़े हटा दिए हैं। यह कहते हुए वो कहती है मैं यहाँ नौकरी नहीं करूँगी। वह कह के जैसे मुड़ती है तभी उसे एक अचानक एक साधु बाबा दिखाई देते हैं, जो एक नौजवान हट्टा कट्टा था और वो भी एक मतलब नागा बाबा था। जो वो साधु था वो भी एक नागा बाबा था। उसकी जवानी को देखकर उर्मिला का मन पिघल जाता है। कहती है मैं यहीं पे नौकरी करूँगी। यह कह के वो नौकरी करने लगती है। उसे देखते देखते उसकी आंखें कुछ समय तक फटी की फटी रह जाती है। उसे इतना अच्छा लगता है कि उर्मिला को अपना वो सब कुछ मर्यादा भूल जाती है कि वो एक किसी की बीवी है और एक सुरक्षा रक्षक है जो वो पुलिस में नौकरी करती है। लेकिन उर्मिला की सोच उसको देखकर इतनी बदल गई कि कभी आप अंदाजा नहीं लगा सकते थे। वह उसे जब देखती है तो उर्मिला कहती है इतना नौजवान खूबसूरत लड़का, इसकी बॉडी क्या चीज़ है। वह उसे देखती रह जाती है। उसका मन पिघलने लगता है कि वो अपने आप को बर्दाश्त नहीं कर पाती है। सोचती है कितनी जल्दी मैं उसके पास जाऊं। यह कह के वो जल्दी से वह मुड़ जाती है उसे देखने के लिए, लेकिन साधु बाबा की नज़र उस पर नहीं थी। साधु बाबा की नज़र थी सिर्फ कर्तव्य पे। तो वह साधु बाबा के पास जाती है जब उनकी कुरिये में, तो देखती है जो नागा साधु था वह अकेले था और लेटा हुआ था। लेटा हुआ देखकर वह अपने आप को बर्दाश्त नहीं कर पाती है। वह जाती है उसके बदन को छूती है तो नागा बाबू गुस्से से उठ के बैठ जाता है। कहता है कन्या तुमने ये अच्छा नहीं किया, तुमने अपने बदन को टच क्यों किया। तो उर्मिला कहती है बाबा मुझे जो चीज़ हो रहा है क्या तुम्हें भी हो रहा है। जब उर्मिला उसे टच करती है तो वह भी भूल जाता है। वो सोचता है, मन ही मन में होता है कि इतनी नौजवान खूबसूरत लड़की अगर पास में हो तो इन साधु संत की क्या ज़रूरत है। यह कह के वह भूल जाता है।
वह उसके और ही करीब आ जाता है। तो उर्मिला कहती है कि मुझे तुमसे कुछ अकेले में बातें करनी है, क्या तुम मेरे घर आ सकते हो? लो मेरा फ़ोन नंबर, जब मैं ड्यूटी करके छूटूंगी मैं तुम मुझे कॉल करके मेरे घर आ जाना। जब वह रात को 10-11 बजे ड्यूटी करके छूटती है, वह अपने घर पे जाती है। घर पे जाने के बाद उर्मिला को पास वह नागा बाबू कॉल करता है। कॉल करने के बाद उसे घर पहुंच जाता है। घर पहुंचता है तो इतना बड़ा महल देखकर उसकी आंखें चकित की चकित रह जाती है। लेकिन उसके घर में उर्मिला के सिवा कोई नहीं था और रात काफ़ी हो चुकी थी। लेकिन अचानक जब वो दोनों एक कमरे में होते हैं तभी तेज हवाएं और बारिश बादल की कड़क बहुत ही तेजी हो जाती है। उर्मिला डर के मारे वह उसके बदन पे आके चिपक जाती है। चिपकने के बाद जब वह साधु नागा के बाद चिपक जाती है तो साधु बाबा को कुछ कुछ होने लगता है। वह से धीरे धीरे अपना हाथ सहलाने लगता है और भी उर्मिला को अच्छा लगने लगता है। वह देख के उन दोनों के बीच कुछ ऐसा हो जाता है जिसकी उर्मिला की चीखें निकलने लगती है। वह चीखती रह जाती है रात भर, लेकिन साधु नागा बाबा उसे छोड़ता नहीं है, क्योंकि जब किसी अकेले लड़की को पाते हैं तो वह अक्सर ही नहीं छोड़ते हैं। उन लोगों का यही कर्तव्य है। यह वह छोड़ती नहीं है और उर्मिला को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि उसके पति तो एक ही महीने बाद गुजर गए थे। उर्मिला पति का सुख कभी नहीं ले पाई। जब वह नागा बाबा उसके साथ करने लगता है तो उसे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। यह उर्मिला उसके चक्कर में फंस जाती है और हर रोज उसी तरीके से उसी समय से नागा बाबा के साथ और उर्मिला के साथ तो कुछ कुछ होने लगता था। वो दोनों मिलकर कुछ न कुछ करते थे, लेकिन नागा बाबू भी चाहता था कि ये अकेली है, अगर ये मेरे प्यार के चक्कर में फंस जाएगी तो इसका धन दौलत रुपया पैसा मेरा हो जाएगा और मुझे मज़ा भी आ रहा है, इसे भी आ रहा है, तो क्या फ़र्क पड़ता है। यह सोचकर उर्मिला उसके ज़्यादा से ज़्यादा करीब आ गई। करीब आने के बाद वह बहुत ही खुश रहने लगी। नौकरी भी साथ करती थी, खुश भी रहती थी और वो दोनों कुछ समय बीतने के बाद दोनों एक दूसरे के बहुत ही ज़्यादा करीब आ जाते हैं और दोनों में शादियाँ कर लेते हैं। शादी करने के बाद जो नागा बाबा होता है उसे एक खूबसूरत नौजवान पत्नी मिल जाती है और उर्मिला को एक पति जिससे उसकी ज़रूरत थी और वो दोनों खुशी खुशी रहने लगते हैं। और दोनों में यही होता है, प्यार के मामले में हर कोई पीछे हो जाता है। अगर कहानी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और एक प्यारा सा लाइक कमेंट कर दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।